Hello friends and welcome to my channel Namaste English. और आज का हमारा टॉपिक है ह्यूमन साउंड वर्ड्स। वो साउंड्स जो हम एज ए ह्यूमन प्रोड्यूस करते हैं, जो हम अलग अलग काम करते हैं, और अगर हम जान लेंगे कि उनको इंग्लिश में क्या कहते हैं तो वील हैव अ बेटर कमांड ओवर आवर इंग्लिश एंड डेफिनेटली आवर स्पोकन इंग्लिश विल इम्प्रूव। सो द फर्स्ट वर्ड इज वर्ब। वर्ब का मतलब होता है डकार लेना। डकार लेना, डकार नहीं, डकार लेना। इट इज अ वर्ब। ये एक क्रिया है, एक संज्ञा नहीं है। तो हम इसको इस तरह से यूज कर सकते हैं, शी बर्ब्ड आफ्टर हैविंग हर डिनर। उसने खाना खाने के बाद डकार ली। ओके, नेक्स्ट इज हिकअप। हिकअप मतलब होता है हिचकी। तो हिकअप का मतलब हिचकी लेना नहीं, हिचकी होता है। हिचकी लेना इज अ वर्ब, लेकिन ये एक नाउन है, एक संज्ञा है। तो आप हिचकी को हिचकी लेना नहीं बनाएंगे, हिकअप को हिचकी लेना यूज नहीं करेंगे। I couldn't control my hiccups when I had the water in a hurry. जब मैंने पानी बहुत जल्दबाजी में पिया तो मैं अपनी हिचकी रोक नहीं पाई। So hiccup means हिचकी। Next is hum. Hum मतलब होता है गुनगुनाना। जब आप गुनगुनाते हैं कोई गीत और उस गीत की जो आती है आवाज, वो सिर्फ एक म्यूजिक होता है, कुछ वर्ड्स नहीं होते। आप मुंह से कुछ नहीं बोलते, सिर्फ आप गुनगुनाते हैं। इसे कहते हैं हम। हम भी एक वर्ब है। I was humming my favorite song in this beautiful weather. मैं अपना मनपसंद गाना गुनगुना रही थी इस शानदार वातावरण में, इस शानदार मौसम में। So hum means गुनगुनाना। नेक्स्ट इज पैंट। पैंट का मतलब होता है हांफना। आपने अक्सर डॉग्स को देखा होगा पैंट करते हुए, या फिर कभी कभी हम भी पैंट करते हैं। कब करते हैं? जब हम या तो बहुत तेज भागते हैं या हमने कोई ऐसा काम किया है जिसमें हम थक गए हैं, तो हम जोर जोर से मुंह से सांसें लेते हैं और अक्सर हमारी जीभ बाहर आ जाती है, तो हम वी पैंट। Now please remember it is not pants. Pants is actually the trousers worn by us. So pant is a verb. ये एक क्रिया है, हाफने को पैंट कहते हैं। नेक्स्ट इज पफ। पफ भी एक तरह का हाफना ही है। पफ वो होता है जब आप मुंह से सांस निकालते हैं, जब आपको कोई बहुत हैवी वेट उठाना होता है तो आप उस वेट को उठाते हैं और आप खुद को तैयार करते हैं, ऐसे जोर जोर से सांसें लेते हैं और मुंह से निकालते हैं और आपके होंठ बहुत पास आ जाते हैं। आपकी जीभ बाहर नहीं होती है, अंदर ही होती है, अनलाइक पैंट। सो दैट इज पफ। दिस इज पफ। नेक्स्ट इज स्क्रीम। स्क्रीम का मतलब होता है बहुत तेज चिल्लाना। आई होप आपको ये वर्ड पता होगा, स्क्रीम, बहुत तेज चिल्लाना। और इसको हम इस तरह से यूज कर सकते हैं, द बेबी स्क्रीम्ड वेरी बैडली व्हेन इट्स मदर लेफ्ट हिम। एक बच्चा बहुत बुरी तरह से चिल्लाया जब उसे उसकी माँ छोड़कर चली गई। तो बैडली स्क्रीम। स्क्रीम का मतलब होता है चिल्लाना। ये भी एक वर्ब है, इसको एक क्रिया की तरह यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट इज स्निफ। स्निफ का मतलब होता है सूंघना। ये भी अक्सर आपने जानवरों को देखा होगा सूंघते हुए, जनरली डॉग्स को। हम भी ऐसा करते हैं कि कुछ खाने से पहले या हमें कहीं पर कोई बदबू या खुशबू आ रही होती है तो हम सूंघते हैं, जोर जोर से सूंघते हैं। दैट इज कॉल्ड स्निफ। ओके, ये भी आप यूज कर सकते हैं। The bear sniffed the dead man and walked away. The bear sniffed the dead man and walked away. एक भालू ने एक मरे हुए आदमी को सूंघा और फिर वो वहां से चला गया। So sniff मतलब सूंघना। अक्सर ये एनिमल्स के लिए यूज होता है, ह्यूमंस के लिए भी आप यूज कर सकते हैं, लेकिन तब जब आप नॉर्मल नहीं स्मेल कर रहे हैं, जब आप बहुत ज्यादा प्रेशर से कोई चीज सूंघने की कोशिश कर रहे हैं, तब आप ये वहां यूज कर सकते हैं फॉर ह्यूमंस। नेक्स्ट इज विस्पर। विस्पर भी एक वर्ब है, ये एक क्रिया है और इसका मतलब होता है बुदबुदाना। बुदबुदाना मतलब बहुत ज्यादा धीरे से बात करना, जिससे वो आवाज किसी और को ना आए, किसी के कान में बहुत धीरे धीरे से बोलना। लाइक शी whispered in my ear the answer of this question. उसने मेरे कान में इस सवाल का जवाब बुदबुदाया। So whisper, बुदबुदाना। Next is giggle. Giggle is to laugh in a silly way.
इट्स नॉट कंसिडर्ड अ गुड वे टू लाफ, एक अच्छा तरीका नहीं माना जाता हंसने का। हिंदी में हम इसे हंसना ही कहते हैं, लेकिन गिगल का मतलब होता है टू लाफ इन अ सिली वे, बेवकूफों की तरह हंसना। सो आई स्टार्टेड गिगलिंग व्हेन आई हर्ड दैट जोक। जब मैंने वो जोक सुना तो मैं बेवकूफों की तरह हंसने लगी। टू गिगल, हिंदी में हम इसे हंसना ही कहते हैं, लेकिन इंग्लिश में इसका मतलब होता है टू लाफ इन अ सिली वे। नेक्स्ट इज स्नोर। स्नोर का मतलब होता है खराटे लेना। आपने अपने घर पर कई बार देखा होगा कि हमारे बड़े खराटे लेते हैं रात को सोते हुए, या फिर जब हम बहुत ज्यादा थक जाते हैं तो हम खराटे लेते हैं। ये भी एक वर्ब है गिगल की तरह, और आप इसको इस तरह से यूज कर सकते हैं, शी स्नोर्ड होल नाइट एंड आई कुडंट स्लीप अ विंक। उसने पूरी रात खराटे लिए और मैं बिल्कुल भी नहीं सोता। सो स्नोर मतलब खराटे लेना। आई एम श्योर अगर आप ये वर्ड्स यूज करेंगे तो यू विल फील कॉन्फिडेंट and it is a wonderful addition to your vocabulary bank. I repeat all the words once again. Burp. Burp मतलब होता है डकार लेना। Hiccups. Hiccups का मतलब होता है हिचकी। हिचकी लेना नहीं, हिचकी। फिर है हम। हम मतलब होता है गुनगुनाना। पैंट, पफ दोनों का मतलब होता है हांफना, लेकिन पैंट का मतलब है और पफ का मतलब है ओके। देन वी हैव स्क्रीम। स्क्रीम का मतलब होता है बहुत तेज चिल्लाना। स्निफ। स्निफ का मतलब होता है फोर्स से सूंघना। देन विस्पर। विस्पर का मतलब होता है बहुत धीरे से किसी के कान में कुछ बोलना या बहुत धीरे से बोलना। गिगल। गिगल मतलब होता है बेवकूफों की तरह हंसना, टू लाफ इन अ सिली वे। एंड स्नोर का मतलब होता है खराटे लेना। I hope you will use them in your sentences. And you liked my video, don't forget to subscribe to my channel and press the bell icon. Thank you.